दोस्तों, सर्दी का मौसम आ गया है और साथ ही आ गई है सर्दी, खांसी और कफ की परेशानी। ये समस्याएं न केवल हमें परेशान करती हैं बल्कि हमारे दैनिक जीवन को भी प्रभावित करती हैं। आज हम आपको एक ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में बताएंगे जो इन सभी समस्याओं से एक ही बार में छुटकारा दिला सकता है। इस नुस्खे का नाम है हर्बल डेली हल्दी। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, इस प्रोडक्ट में हल्दी को मुख्य घटक के रूप में इस्तेमाल किया गया है। हल्दी अपने औषधीय गुणों के लिए जानी जाती है और इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी वायरल गुण पाए जाते हैं। ये गुण अगर आप सर्दी, खांसी और कफ से परेशान हैं तो हर्बल डेली हल्दी आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है। ये न केवल आपको इन समस्याओं से छुटकारा दिलाएगा बल्कि आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाएगा। तो देर किस बात की है, आज ही हर्बल डेली हल्दी खरीदें।